एक छोटे से गांव में राजू नाम का एक प्यारा सा लड़का रहता था। राजू दिल का बहुत अच्छा था, हमेशा दूसरों की मदद करने को तैयार, लेकिन उसका कोई दोस्त नहीं था। एक दिन उसने सड़क के किनारे एक छोटा सा कुत्ता देखा जो ठंड से बुरी तरह कांप रहा था। राजू को उस पर बहुत दया आई। उसने उसे अपनी गोद में उठाया और अपने घर ले गया। राजू ने उस कुत्ते का नाम मोती रखा। उसने मोती को प्यार से दूध पिलाया और उसके घाव साफ किए। राजू ने मोती के लिए एक छोटी सी झोपड़ी बनाई जिसमें वो आराम से सो सके। धीरे धीरे मोती बिल्कुल ठीक हो गया। वो राजू का सबसे अच्छा दोस्त बन गया। जब भी राजू स्कूल जाता, मोती उसके साथ गेट तक जाता और शाम को वापस लेने भी आता। उनकी दोस्ती गांव भर में मशहूर हो गई। सभी उनके प्यार को देखकर खुश होते थे। एक दिन खेलते खेलते राजू खो गया। मोती ने उसकी सुगंध पहचान कर उसे ढूंढ निकाला। राजू के माँ बाप ने मोती को गले लगा लिया और उसकी वफादारी की बहुत प्रशंसा की। उस दिन से मोती उनके परिवार का हिस्सा बन गया। राजू और मोती हमेशा खुशी से साथ रहे।